और SSD में आपको जो यूज़ करना है आप वो यूज़ करिए, इसमें आपका कोई इशू नहीं है। आप SSD यूज़ करिए, SSD यूज़ करिए, उसमें कोई इशू नहीं आएगा। लेकिन बढ़िया मेरे हिसाब से SSD होता है, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से। तो आगे मैं आपको इतना सारा बता दिया, अगली बारी में वीडियो में आपसे मिलेंगे। ओके, टाटा, अलविदा। और हाँ, ये सब वीडियो और ये सब मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, इन सब के लिंक जाके तुरंत चेक करें। अमेज़ॉन पे अभी सस्ता पड़ रहा है, दिवाली आ रही और सस्ता पड़ेगा आप लोग को। चलिए मैं आपसे विदा लेता हूँ, बाय।